सरकारी कर्मचारी कोरोना कटकणा थंडा ज्वर काश हेले 14 दिनर छुट्टी मिलिब एने साधारण प्रशासन विभाग प्रमुख सचिव संजीव चोप्रा सूचना देछन्ते। आमर जो मीटिंग करा आम निष्पत्ति नहीं सब सेक्रेटरी मैंने सब डिपार्टमेंट मत सचेतन हेबे एवं अन्य मानक कराइबे। Cleanliness, sanitation, disinfection is one major initiative which has to be taken to ensure जैसे कोरोना वायरस जो अबर्तन थ्रेट अच्छी that doesn't spread and that is contained at the initial stage. So तापाई टॉयलेट रे आमर हाथ धोइबा हाथ केमती धोइबा लिक्विड सोप रखिबा सेक्रेटरी एंट्रेंस रे प्लस डिपार्टमेंट एंट्रेंस रे आमर सैनिटाइजर रखिबा so that people become more aware of hygiene, personal hygiene, and that is the only way to control the spread of the corona.